Hello friends, welcome to Yogic and Modern Science. Friends, today I'm going to talk about a very important topic, and this topic I'm taking from or with reference to Bhagavad Gita. As you already know, there are many sutras in Bhagavad Gita and many sutras are repetitive. So what I'm doing is I'm taking up the important topics from those sutras. In the previous episode also, I had taken the topic, the position of or the nature of Jiva. But today's topic will be, what is the difference between a Jiva and the Drashta? These are the two types of energies. The Jeev, in yogic science, we have already talked so much about the position of Jiva in Prakriti. Actually, Jivas exist only in the Prakriti, within the Prakriti. There are multiple Jivas, and these conscious agents or Jivas are the reflection of the moon, right? The energy of non-duality. Okay. It is called Jiva because it is within the Prakriti. That is why it is called Jiva. And Prakriti is its boundary. And Jiva performs whatever it performs, whatever it does, according to the Chitta or the conditions, sanskar, etc. So this is the position of Jiva within the Prakriti. Now there is one more energy which is called the Drashta. And the Drashta, this has been propounded by many sages, many saints. Most importantly, the Ashtavakra. In Ashtavakra Gita, Ashtavakra talks about Drashta. So, in today's episode, we'll be talking about Jiva and Drashta, especially Drashta, because about Jiva, we have talked a lot about it. How Jiva, what is the origin of Jiva, and how does it perform everything? And what is its boundary? Okay, so, and we all are Jivas, right? So we already know much about Jivas. But there is one more entity. Okay, this is called Drashta. Drashta means the energy which is not associated with any kind of system, because there is no system of Drashta, the system which is there with the Jiva, right? Because Jiva is confined within the Prakriti, and it is confined or it is committed to the dharma of Chitta. That is the Jiva. But these conditions don't apply to Drashta. Drashta means the energy which is only the witness of everything. Right? Things are happening and it is only the witness of whatever is happening. Right? And there is no system of keeping these events. Drashta does not keep anything with itself. Okay, so it is such an energy which does not keep. It receives, but it does not keep. Okay, there is a saying in Jain Buddhism, and one of the Jain master has said, I don't know the name of that Jain master, but he has said a very important thing, that
it receives, but it does not keep, right? So this is about drashta, okay, the energy of drashta. In today's episode, Sharmaji will be talking about drashta and jiva elaborately in Hindi. So let's hear from Sharmaji, what is the difference between jiva and drashta according to yogic science? यूनिक साइंस के माध्यम से जीव जीव और दृष्टा की पहले सबसे पहले स्पष्ट कर दें कि हम जीव किसे कहते हैं, बार बार जीव किसे कहते हैं, जो प्राकृतिक में केंद्रित चीज है, केंद्रित एनर्जी कहेंगे तो हम उसको केंद्रित उस एनर्जी को हम कह रहे हैं जो चतुर्भुजाकार और बहुत सूक्ष्म आकार में, जिसका सूक्ष्म आकार चतुर्भुजाकार है हम, और वो ब्रह्मांड के अंदर है, और वो ब्रह्मांड के अंदर जो केंद्रित होती है उस पे दूसरे और एनर्जी उस पर जाकर केंद्रित होकर एक शरीर धारण करते हैं या पृथ्वी धारण करते हैं या पेड़ धारण करते हैं, हम उनको उसके जो मूल में जो चीज एनर्जी होती है हम उसे जीव कहते हैं। ये हमने एक चीज आपके सामने क्लियर करी ताकि हम आप एक ही पटल पर एक सोच से एक साथ चले। दूसरी बात, हम अगर दृष्टा की बात करें तो दृष्टा हम उसे कहते हैं कि जो आत्मा है, परमात्मा है, जीव आत्मा है, इन ये जैसे परमात्मा है इसके अपने शब्द और शक्ति और प्रकाश ये और गति इसके गुण हैं, मगर ये गुण उसमें ये गुण कहाँ स्पष्ट होते हैं, जहां पर जीव होता है, मगर जहां पर दृष्टा होता है वहां ये चीज अस्पष्ट है, स्पष्ट नहीं है। तो इस तरीके से ऐसे ही जीवात्मा है, परमात्मा है और जो हमारा स्वरूप है, इन तीनों की जो अपनी अपनी सारे गुण है या जो उनकी स्थिति है, स्थितियां हैं, वो स्थितियां सारी की सारी स्पष्ट है, वो जीव पे है, और जो अस्पष्ट है वो दृष्टा पे। तो इसलिए वो दृष्टा सुप्रीम ज्यादा पावर कहलाएगी। जिस तरीके से ऐसा उदाहरण के तौर पे एक बात समझ लेते हैं कि अगर एक देश का एक प्रधानमंत्री है और वो प्रधानमंत्री दिल्ली में बैठा है, मगर उसकी पावर बॉर्डर पे उतनी ही काम करती है, देश के उधर काम करती है, तो इसका मतलब ये है कि वो जो उसमें एक पावर है, एक पावर उसकी कलम की है जो वो उसी वक्त बात कर सकता है, और एक पावर उसकी एक वीडियो कॉल की या फोन कॉल की है ताकि वो एक मिनट में वहां जाकर के वो अपने उस पर एक्शन ले। हम उसको बोलते हैं दृष्टा और उसको बोलते हैं जी। एक चीज तो क्लियर हो गई। अब आ जाते हैं कि ये जो जीवात्मा है और परमात्मा है ये किस तरीके से प्रभावित होते हैं और किस तरीके से नहीं प्रभावित होते हैं, इस पे आ जाते हैं। ये देखिए कि अल्पकाल का जो समय है अल्प, वो उसे जीव बाकी नहीं है। अल्पकाल के समय से अल्प के समय के अल्पकाल को जीव नहीं जानता, मगर समय के अल्पकाल को दृष्टा जानता है और उसे तोड़ के रखता है, उसे जुड़ने नहीं देता, आपस में तोड़ के रखता है, उसे अलग अलग रखता है। अब आ जाते हैं कि जब जीव नहीं जानता है तो जीव की समय की काल कहाँ से शुरू होती है, तो जीव की जो शुरू होती है टाइम उसका शुरू होता कल्प से। अब कल्प जैसे हमारे घंटे में मिनट, मिनट में सेकंड, सेकंड ऐसे छोटे से छोटा जानते, तो हमने अल्प की तो बात अलग छोड़ दी, अल्प की तो वो जानता है, मगर अभी कल्प की जैसे बात करी तो जीव कल्प की बात है, उसमें वो अपने कल्प को ही छोटे भाग को अल्प कहता है, मगर वाकिफ नहीं है, उसका बोध नहीं है, उसे वो उसे सबसे छोटे पीस को वो अल्प कहता है। तो वो उन छोटे छोटे पीसों को जोड़ करके एक कल्प जब बना लेता है तो उसे ये कोई घटना घटित दिखाई देती है, कोई एक जीवन दिखाई देता है, तो सब चीज देखते हैं, इससे संस्कार उत्पन्न होते हैं, चित्त उत्पन्न होता है, कर्म इंद्रिया आती है, ज्ञान इंद्रिया आती है, बहुत सारे ताम झाम इसमें खड़े हो जाते हैं, घटनाएं होती हैं, दुर्घटनाएं, भली बात जानता है, याद भी रखता है, उसके पास माइंड है, मन बुद्धि चित्त अहंकार है, सब चीजें उसके पास में, मगर
ये इसने सारी सब चीजें जो जोड़ी है जीव ने, इसलिए ये जीव उन चीजों से प्रभावित होता है और इन चीजों को जोड़ने के कारण ही प्रभावित होता, और वो जो दृष्टा है वो दृष्टा तोड़ने की वजह से उसके ऊपर किसी चीज का असर नहीं पड़ता क्योंकि वो तोड़ के जानता। तो तोड़ के जानने की, जैसे 3 घंटे की पिक्चर है, ये स्टार्टिंग का एक सीन हो, ये बीच का सीन हो, ये काफी, तो आप क्या कर लोगे उसमें, कौन से आपकी आंसू निकले, कौन से आप प्रभावित हो, आपको पिक्चर क्या समझ में आएगी, समझ में नहीं आएगी। तो वो तोड़ के रखता है, तो तोड़ के रखता है ऐसे ही, मगर जो 3 घंटे की पिक्चर कंटिन्यू लगातार देखता है वो फिर उसे पिक्चर से प्रभावित होता है जो उसमें सीन बाय सीन होते हैं। तो ये जोड़ना और अलग रखना, वो अल्प को जानता है अल्प को अलग रखता है, ये कल्प को जानता है कल्प के छोटे भाग को ही जोड़ जोड़ करके और उसी के जोड़ करके, अल्प को तो जानता ही नहीं, अल्प को जीव किसी भी हालत में नहीं जानता है, क्योंकि जब बोध ही अगर जीव को होता है तो जीव अपनी तीनों स्थिति वो दृष्टा अपनी दृष्टि से देखता है, दृष्टा अपनी तीनों स्थिति देखता है और इस यथार्थ स्थिति को तीनों को अलग अलग करके जीव का पीछा छोड़ देता है, प्रभावित नहीं होता। और उसके बाद जो जीव है उसको जान तो लेता है, मगर ये उसकी चीजें जो है ये सब स्थान और स्थिति के मुताबिक ये परिवर्तन हो जाती है, थोड़ी देर के लिए रहती है अल्प काल रहती है और अल्प से हट करके और ये कल्प में चलाती है, कल्प में आते ही काल्पनिक हो जाता है, फिर वो जीव काल्पनिक में जीता है और फिर काल्पनिक में वो यहाँ प्रवचन करता है, उन चीजों को वो बताने का प्रयास करता है, मगर वो यथार्थ थी, वो उतने समय में बताई नहीं जा सकती थी, हम टाइम लेते हैं बताने में इतना समय लेते हैं, तो वो चीज बताने लायक नहीं थी क्योंकि वो अल्प का समय उसी वक्त का था और वो बहुत छोटा सा समय था, उसको बता पाना ही बहुत मुश्किल है, इसलिए इस चीज को बताने के लिए जीव काल्पनिक में आके कल्पना को बात करता है, कल्पना की बात करता है, तो वो बात तो यथार्थ की करता है मगर बता वो कल्पना में रहा होता है, तो वो चीज अगर जेन्युइन कहो यथार्थ को तो यथार्थ थोड़ी हुई, क्योंकि हम तो उसको टाइम में बता रहे हैं, कल्प में बता रहे हैं, अल्प में तो बता ही नहीं पा रहे हैं, वो मेरे पास इतना समय नहीं था बताने का, तो वो इसे हम दृष्टा कहते हैं, दृष्टा की दृष्टि हम कहते हैं और इसे हम जीव कहते हैं। तो इन चीजों को अलग अलग करके हमने एक समझाने का प्रयास किया है, जो अवधूत गीता में एक 14 अध्याय तक बना दिए थे और शायद 19-20 अध्याय तक इन चीजों की इसमें परिभाषित किया जा रहा है, उसी विषय पे ये आज बनाया है। अब इसमें सत्येंद्र सो फ्रेंड्स, होपफुली इट मस्ट बी क्लियर नाउ द डिफरेंस बिटवीन दृष्टा एंड जीवा। जीवा ऑलवेज लिव्स इन टाइम, ओके, टाइम एज द मेमोरी, ओके, बट द दृष्टा इट डज नॉट नो the time which is known by the jiva, right? Drashta does not live by the memory, drashta lives by itself only, or drashta always lives in alp, right? And this jiva always lives in kalp means the time as the past, present and future, right? So this is the time of jiva. But the time for drashta is, you can say, alp or no time. Means time not as the memory, but as the real event. So drashta knows only the real event, right? It does not know the memory of it. So these are the differences between drashta and jivatma. So friends, next time I'll be taking up one more important topic. Till then, thank you.